बूढ़े व्यक्ति की आंखों में ज्वाला जला, जो इस लड़के की आंखों में भी जलने लगती है। फिर उसके बाद एक ऊर्जा उत्पन्न होती है, जिसके बाद ये दोनों गायब होकर यमलोक पहुंच जाते हैं। फिर बूढ़े व्यक्ति ने प्रार्थना करना शुरू किया और लड़के को एक किताब दिया। असल में ये कोई आम किताब नहीं थी, इसमें कई मंत्र लिखे थे। फिर उसके बाद ये अपने असली रूप में आता है, जिसे देखकर लड़का डर जाता है। दरअसल वो बूढ़ा व्यक्ति यमलोक का राजा था। फिर उसके बाद ये लड़का पूर्ण रूप से जीवित हो जाता है। ये अनोखा दृश्य एक माँ के लिए बिल्कुल अद्भुत था। फिर जब ये लड़का उस किताब को खोलता है तो उसकी चमकीली रोशनी लड़के के अंदर घुस जाती है और फिर किताब गायब हो चुका था।